बेटी फूड में आपका स्वागत है। आज हम बनाने जा रहे हैं एक महाराष्ट्रियन रेसिपी जो आप स्नैक्स में या ब्रेकफास्ट में खा सकते हैं। इसे हम शाही तरीके से बनाएंगे। चलिए बनाना शुरू करते हैं पोहे। वीडियो स्टार्ट करने से पहले मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। मेरी हर वीडियो को सबसे पहले देखने के लिए बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए। चलिए पोहे बनाना शुरू करते हैं। पोहे बनाने के लिए मैंने गैस पे कढ़ाई रख दी है। इसमें मैंने 2 चम्मच तेल डाल दिया है। तेल को हम गरम करेंगे। हमारा तेल गरम हो चुका है। इसमें मैंने 1 चम्मच सरसों डाल दिया है। सरसों हल्की सी चटकने लग गई है। अब हम इसमें कड़ी पत्ता डाल देंगे। मैंने 1 चम्मच कड़ी पत्ता लिया है। इसे हम हल्का सा हिलाएंगे। ये देखिए हमारी राई और कड़ी पत्ता भुन गया है। अब हम इसमें काजू डाल रहे हैं। हम शाही पोहे बना रहे हैं इसीलिए हम इसमें काजू भी डाल रहे हैं। काजू को हम हल्का सा रोस्ट करेंगे ताकि इसका थोड़ा सा कलर चेंज हो जाए। ये हमने 1 बड़ा चम्मच मूंगफली लिया है, हम ये भी इसमें डाल रहे हैं। ये हमने 1 बड़ा प्याज लिया है, उसे मैंने बारीक बारीक काट लिया है। ये भी हम डाल देंगे तेल में। हम इसे भूनेंगे जब तक कि हल्का गोल्डन ब्राउन नहीं हो जाएंगे। प्याज भुन गए हैं। ये हमने 1 आलू लिया है, इसे मैंने छील के बारीक बारीक काट लिया है। ये भी हम पोहे के अंदर डाल देंगे। आलू डालने से पोहे का टेस्ट बहुत ही अच्छा लगता है और जो उसमें सूखापन होता है वो नहीं आता। हम इसे अच्छे से हिला लेंगे। 1 हरी मिर्च लिया है मैंने, उसे बारीक बारीक काट लिया है। ये भी हम डाल देंगे और इसे हम थोड़ी देर भूनेंगे ताकि हमारे आलू में से कच्चापन निकल जाए। ये देखिए हमारे आलू भी हल्के से भुन गए हैं। अब हम इसमें नमक डाल देंगे। मैंने इसमें स्वाद अनुसार नमक डाला है। आधी चम्मच मैंने यहाँ पे लाल मिर्ची डाली है। 1/4 चम्मच मैंने यहाँ पे काली मिर्च की डाली है। आधी चम्मच मैंने हल्दी ली है, ये भी हम इसमें डाल देंगे। अच्छे से इसे भी मिक्स करेंगे हम। 1 कटोरी मैंने यहाँ पे पोहा लिया है। इसे मैं सिर्फ बर्तन में डाल के धो लूँगी जैसे हम चावल को धोते हैं। उसके बाद मैं इसे निकाल लूँगी, छान लूँगी छन्नी के अंदर। ये देखिए हमने इसे पानी के अंदर से निकाल लिया है, बिल्कुल ऐसे सूखा कर दिया इसे। अब हम इसे मिश्रण के अंदर डाल देंगे और अच्छे से इसे हिलाएंगे। एक चम्मच हमने यहाँ पे नींबू का रस लिया है, इसे हम पोहे के अंदर डाल देंगे। हमारे पोहे बन के तैयार हैं, बिल्कुल खिले खिले बने हैं ये देखिए। गैस को हम बंद कर देंगे। देखिए हमारे शाही पोहे बन के तैयार हैं। हमने इसे धनिया से गार्निश कर दिया है। चलिए मिलते हैं एक नई रेसिपी के साथ। अगर आपको मेरी रेसिपी अच्छी लगी हो तो प्लीज़ इसे लाइक करें, सब्सक्राइब करें और दोस्तों के साथ शेयर करें।